हेलो फ्रेंड्स, ये है एमरोक्स LH सिरप जो कि एक खांसी का सिरप है जिसमें एमरोक्सोल, हाइड्रोक्लोराइड, ग्वाइफेनिन, लिवोसाल्बुटामोल रहता है। ये ग्लिफोर्ड कंपनी द्वारा बनाया जाता है। 100 ml की पैकिंग आती है जिसमें एमरोक्सोल, हाइड्रोक्लोराइड 30 mg रहता है और ग्वाइफेनिन 50 mg रहता है और लिवोसाल्बुटामोल 1 mg रहता है, जो कि गीली खांसी के लिए बहुत ही अच्छी और बेस्ट सिरप है। ये अगर आपके बच्चे को गीली खांसी हो रही है और ठीक नहीं हो रही है तो इसको आप 5 ml सुबह शाम दे सकते हैं, जिससे कि जल्दी रिलीफ हो जाती है। इसकी मार्केट प्राइस की बात करें दोस्तों तो 120 रुपये की हैं, जो कि 100 ml की पैकिंग आती है। जानकारी अच्छी लगी तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।